ठंडा काश मैं काढ़ा बनाऊँगी से काढ़ा प्रथम नहीं मिश्री तुलसी पत्र तेजपत्र अदा गुजराती गोलमरीच पान मधुरी किसी लवंग मो सस्पेन में पानी देछि से पानी आग मिश्री देदा अदा गोलमरीच लवंग पान मधुरी गुजराती ए सब को आम छेची ना तेजपत्र को आम ये छिड़े पकेबा तुलसी पत्र पकेबा छेचिकी रखिथिबा मसला अदा गोलमरीच गुजराती गुंड को आम देदेबा ए सब पकाई भल भाव सिझा देवा देखो ये कलर आसला पर्यंत आप 15-20 मिनट यहाँ भल भाव सिझाई ने देखो ये चापती मुझे पकई ना ये पत्र अदा गोलमरीच ये सब कलर काढ़ा एवं आम रेडी हो जाए छाणी ना काढ़ा आपण मैंने गुआघिया पकई पी पारे आमती भी पकई मुझे एपट कप्रे काढ़े गुआघिया पकई आपण मैंने एमती प्लेन पी पारे आ गुआघिया रेडी हो गला ठंडा काश काढ़ा आपण मैंने बनातु घरे पियंतु।